لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما بقية الله بلعنة الله على آذان عاد الله من يوم هذا لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله في كتاب الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. صدق الله العظيم. مومنین، یہ سورہ نمل کا سلسلہ جاری اور ساری ہے. جو آیت پڑھنے کا شرف حاصل کرا، یہ 20 آیت ہے. اس کا ترجمہ اس طریقے سے، تو انہوں نے اپنے پرندوں کا جائزہ لیا، یعنی سلیمان علیہ السلام نے، اور کہا کہ ہدہد کو نہیں دیکھ رہا ہوں، کیا وہ کہیں غائب ہو گیا ہے؟ تو یہ ذکر چل رہا ہے سلیمان علیہ السلام کی حکومت کا، کہ پرندے اور جنات اور انسان سب ان کے زیر فرمان تھے. تو جب انہوں نے دیکھا کہ ہدہد کی حاضری نہیں ہو رہی ہے، تو انہوں نے جب اپنی سارے لوگوں کا جائزہ لیا کرتا تھا، تو جب ہدہد نہیں دکھا تو پوچھا کہاں گیا ہدہد. کہا کہ میں اس کو نہیں دیکھ رہا ہوں. وہ تو اس کے بعد انہوں نے یہ کہا لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْهَبَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. انہوں نے کہا کہ میں اس کو نہیں دیکھ رہا ہوں، کہاں ہے، اس کی حاضر نہیں ہے. پھر اس طریقے سے ترجمہ ہے 21 آیت کا، میں اسے سخت سزا دوں گا یا اسے ذبح کر ڈالوں گا، یا یہ کہ وہ میرے سامنے واضح برہان لے کر آئے. تین چیزیں انہوں نے کہی، یا تو میں اس کو سخت سزا دوں گا، یا اس کو میں ذبح کر دوں گا، یا وہ واضح برہان لے کے آئے، دلیل لے کے آئے. مومنین، جب یہ آیت پڑھتا ہوں تو امام الزمان یاد آتے ہیں کہ ہم امام الزمان کو کیسے منہ دکھائیں گے، ہم نے کیا کیا گناہ کرے ہیں اور ہم کس طریقے سے ان کے سامنے آئیں گے. ہم اللہ کے سامنے کس طریقے جاتے ہیں، اور ہمارے گناہ کو لے کے اپنا منہ لے کے اپنا اسی طریقے سے امام آئیں گے تو ہم کس طرح منہ دکھائیں گے. دیکھیں، حدود کی غیر حاضری تھی تو تین چیزیں نبی نے کہی، یا تو میں اس کو سخت سزا دوں گا، یا ذبح کر دوں گا، یا کچھ دلیل لے کے آئے. یا اللہ، ہم نے اتنے گناہ کر ہیں اللہ کے لیے، ہماری کیا دلیل ہے، ہماری کیا دلیل ہے، ہمارے نفس نے ہم کو دھوکہ دیا ہے، اللہ ہمیں بخش دے. نام کو منہ دکھانا لائق نہیں ہم مومنین. وَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ فَقَالَ أَحَطْتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبْعٍ بِنَبِئٍ يَقِينٍ. تھوڑی ہی دیر میں اس نے آ کر کہا، میں نے وہ معلومات حاصل کر لی ہے جو آپ کے علم میں نہیں ہے، میں سبا سے آپ کے پاس ایک یقینی خبر لے کر آیا ہوں. پھر وہ حاضر ہوا تو بتایا اس نے کہ آپ میرے پاس وہ خبر ہے جو آپ کے علم میں نہیں، میں گیا تھا ملک سبا اور وہاں سے میں کچھ یقینی باتیں لے کے آیا ہوں، آپ کے لیے معلومات لے کے آیا ہوں. پھر کیا کہا اس نے، انی وجدت امرأة تملکوہم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. میں نے وہاں دیکھا کہ ایک عورت ان کی حکمران ہے اور اس کے پاس ہر طرح کا سامان ہے اور اس کے کا تخت بڑا عظیم و شان ہے. ملک سبا، ملک یمن کی بات چل رہی ہے کہ وہاں پر چونکہ جو ملکہ تھی، وہ مطلب وہ ایک ملکہ وہاں کی حکمران تھی، اور اس کے پاس بڑا ساز و سامان تھا، ہر چیز، ہر طرح کی چیز تھی، بڑا ملک تھا، بڑی فوجیں تھیں، ہر طرح کی شان و شوکت تھی اس کے پاس. پتہ ہے حدود میں جو ہونا چاہیے، ایک سلطنت میں سب کچھ تھا. اور کہا سب سے بڑی بات یہ تھی کہ اس کا جو کہ وہ عرش تھا،
जो जो उसका तख्त था बड़ा शानदार तख्त था, वो उसका जो तख्त था बड़ा शालीशान तख्त था। तो उसने बताया कि बड़ी शान से हुकूमत कर रही है। और फिर उसके बाद क्या कहा उसने, क्या कहा खुद ने, वजदतुहा वा कौमुहा यसजुदु लिश्शम्सि मिन दूनिल्लाह व ज़य्यन लहुम शैतानु आमालहुम फसद्दहुम अनिस्सबीलि फहुम ला यहतदून। फिर उसने क्या कहा, उन्होंने आगे कहा, मैंने उससे और उसकी कौम को अल्लाह को छोड़कर सूरज के सामने सजदा रेस पाया है और शैतान ने उनके आमाल उनके लिए खुशनुमा बना दिए हैं और उन्हें रास्ते से रोक दिया है, लिहाजा वो हिदायत से महरूम है। कहा कि मैंने एक बात और देखी कि वो जो मलिका है वो और उसके सारे लोग सब के सब अल्लाह को छोड़कर सूरज को सजदा करते हैं, और शैतान ने उनके कामाल को बुरे कामों को अच्छा कर दिखाया है और वो रास्ते से रोक दिए गए हैं। शैतान ऐसे ही करता है मम्मी ने, हम कि हमको बड़ा होशियार रहना चाहिए शैतान से, हमारे बुरे काम अच्छा करके दिखाता है और उन तरह तरह की देता दलीलें कि ये है वो है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम कुरान पढ़ते रहें, कुरान की मुहकम आयतों को पढ़ते रहें ताकि हमारी जो शैतान जो दलीलें देता है हमारे बुरे कामों की, तो मुहकम आयत पढ़कर हमको समझ में आएगी शैतान की दलीलें ये हक नहीं है, है ना। कई बार ऐसी होता ना कि हमने ये सोचा कि अच्छा कर्म करें, वो सब शैतान का जाल होता है। इसलिए कुरान पढ़ना और मुहकम आयत पढ़ना और उससे अपनी अपनी शैतानी जो दलीलें अंदर होती हैं उसको हटाएं, वरना हम जिंदगी भर सोचेंगे हम बड़े अच्छे काम कर रहे हैं लेकिन वो सब शैतान का धोखा होता है। इसलिए कुरान से हिदायत और शरीयत पढ़ना, हदीसें पढ़ना, उलमा को सुनना, ये सब बहुत ज़रूरी है ताकि हम इस शैतान के जाल में नहीं फंसें। खैर, तो उसने कहा कि वो अल्लाह को छोड़कर सूरज की को सजदा करते थे। सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए वाजिब है, सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए जायज है ना। सूरज को तो ये भी नहीं मालूम कोई उसे सजदा कर रहा है, वो तो बेजान चीज़ है। सूरज को कुछ नहीं मालूम है, एक बेजान चीज़ को जब ये इल्म नहीं है कि कौन सजदा कर रहा है तो सजदे का क्या मतलब है। इसी तरह शैतान इस तरह के जाल बिछाता है लोगों के लिए और वो इस तरीके से वो जाले फंस जाते हैं। अल्लाह यसजुदु लिल्लाहि अल्लज़ी युख़रिजु खबअ फिस समावाति वल अर्ज़ि व यअलमु मा तुख़फ़ूना व मा तुअलिनून। यही बात सब हुदूद अभी कर रहा है सुलेमान अलैहिस्सलाम। वो इस अल्लाह को सजदा क्यों नहीं करते जो आसमान और ज़मीन का की पोशीदा चीज़ों को निकालता है और तुम जो कुछ छुपा कर या दिखा कर करते हो सब कुछ जानता है। फिर वही हुदूद फरमा रहा है कि वो अल्लाह को क्यों नहीं सजदा करते जो कि आसमान और ज़मीन से पोशीदा चीज़ों को निकालता है। पोशीदा चीज़ क्या होती है, जिसका कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं होता, नॉन एग्जिस्टेंस। अल्लाह वो है जो नॉन एग्जिस्टेंस चीज़ को जो वजूद में नहीं है उसको वजूद में लेके आता है। एक ज़माना था जब चांद सूरज वो थे ही नहीं, तो अल्लाह ने उनको जब वजूद में न थे तो उसको उन चीज़ों को वजूद में लेके आता है। तो वो अल्लाह की शान बयान कर रहा है कि उस अल्लाह को सजदा क्यों नहीं करते जो आसमान ज़मीन की पोशीदा चीज़ों को निकालता, बाहर निकलने लिखाता है, और तुम जो कुछ छुपा कर या दिखा कर करते हो सबको जानता है। यही तो खुदा है, इसीलिए हम उसको सजदा करते हैं क्योंकि वो ये कायनात का मालिक है और जो चीज़ हम नहीं जानते जो पोशीदा है उसको बाहर निकालने दिखाता है। अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, अल्लाह के सिवा कोई और माबूद नहीं, वो अर्श अज़ीम का रब है। फिर उसने आगे कहा तारीफ अल्लाह की, क्या कहा हुदूद में, हुदूद को तो इंसानों से ज़्यादा मारफत है क्योंकि वो सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत में था। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अर्श अज़ीम का रब है। ये अर्श अज़ीम का रब उसने ख़ास तौर से इसलिए कहा कि उस पहले उसने कहा था कि मैंने मलिका का तख्ता देखा है, तख्त देखा है जो बड़ा आलीशान है। फिर उसने कहा कि हाँ वो तख्त मैं देख के आ गया हूँ, लेकिन ये जो अल्लाह है वो ला इलाहा इल्लल्लाह उसके अलावा कोई माबूद नहीं है, रब्बुल अर्श अज़ीम जो कि अर्श अज़ीम का रब है। मतलब क्या अर्श अज़ीम क्या है, अर्श अज़ीम मतलब अल्लाह की हुकूमत, सेंट्रल कमांड पूरी कायनात, वो रब्बुल आलमीन है। काला सनंज़ुर असदक्त अम कुंत मिनल काज़िबीन। जब उससे ये कहा तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया
कहा कि हम देखेंगे कि तुम सच हो या झूठ बोलने वालों में से हो, क्योंकि उनको कंफर्म करना था सुलेमान अलैहिस्सलाम को कि जो लेके आया है खबर कि इस तरह से वो है मलिका और इसी इस तरह की उसका अकीदा है। तो उन्होंने कुछ जवाब नहीं दिया, खामोश होकर कहा कि हम देखेंगे कि तुमने झूठ बोला या तुमने सच कहा है, तुमने सच कहा या झूठ बोला। फिर उन्होंने कहा हम उसको आजमाएंगे। फिर क्या कहा उन्होंने, इधब बी किताब बी हादा फअलकिय इलेहिम थुम्मा तवल्लौ अनहुम फंजुरू माबा यरजिउन, तुम मेरा खत लेकर जाओ उनके सामने डाल दो, फिर अलग हटकर देखो कि उनका क्या रद्द अमल होता है। अल्लाह मेरा खत लेके जाओ और देखो कि वो उसका क्या जवाब देते हैं, क्या रद्द अमल होता है। तो जब खत पहुंचा, तो जब मलिका के पास खत पहुंचा तो उसने क्या कहा, कालत या अय्योल मलू इन्नी उलुकिया इलैया किताबुन करीम। तो उसने कहा, मलिका ने कहा, ए सरदारों मेरी तरफ एक नामा मोहतरम आया है। उसको इतनी इज्जत दी उस खत को, कहा कि नामा मोहतरम किताबुन करीम, इज्जतदार खत आया है, मुबल खत आया है, मोहतरम खत आया है। इन्हो मिन सुलेमान व इन्हो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, ये खत सुलेमान की जानिब से है और उसे अल्लाह के नाम से शुरू किया गया है जो रहमान और रहीम है, सुभान अल्लाह। तो कहा गया ये क्यों क्यों इतना मोहतरम खत है, क्योंकि ये सुलेमान की जानिब से आया है। सुलेमान अलैहिस्सलाम की इज्जत पूरे दुनिया में थी, क्योंकि वो नबी भी थे और बादशाह भी थे और बड़े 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 अल्लाह उनको बड़ी बड़ी इज्जत दी थी, तो सभी लोगों की इज्जत किया करते थे, यहाँ तक कि ये भी इज्जत किया करती थी बिल्किस, ये जो मलिका थी ये भी इज्जत किया करती थी। तो कहा गया एक एक बात तो ये कि इसलिए वो खत मोहतरम है कि सुलेमान की तरफ से, और ये कि वो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम करके उन्होंने लिखा है, मतलब बिस्मिल्लाह रहमान रहीम करके लिखा है, मतलब कि अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। तो ये जो हालांकि थी तो मुशरिका, लेकिन जो मुशरिक लोग भी होते हैं वो, ये हिंदुस्तान में भी अब चले जाए सब, जो मुशरिक होते हैं वो ईश्वर को तो मानते हैं, मतलब ईश्वर को परमात्मा को तो मानते हैं, जानते हैं कि सारे खुदाओं का खुदा ये खुदा है, वो ईश्वर कहते हैं या परमात्मा कहते हैं, जो भी कहते हैं। तो ये सिस्टम हमेशा से चला आ रहा है और मानते हैं कि सब खुदाओं का वो एक खुदा है, लेकिन उसकी खास कर पूजा नहीं करते हैं। मतलब आपने कभी किसी को देखा होगा ईश्वर की पूजा करने बैठा हुआ है, तो ये पूजा तो नहीं करता लेकिन मानते उसी को है, लेकिन उसका शिर्क करते हैं। तो इसलिए जब देखा गया ये अल्लाह की तरफ से आया तो इज्जत करी उसने, क्योंकि वो को भी ये अल्फा के कायनात का मालिक वही है। तो कुरान में टोटल सूरह 114 है और 114 बार बिस्मिल्लाह रहमान रहीम आया है। सूरह तौबा में नहीं आया था शुरू में, तो अल्लाह ने यहाँ लिख दिया ताकि पूरे 114 बार बिस्मिल्लाह रहमान रहीम हो जाए। नहीं हमारी आपकी कोई जरूरत नहीं अल्लाह के सामने जाने की, जब खुद हुदूद का ये कसूर था तो हम गुनाहगार कैसे अल्लाह के सामने जाएंगे। ये बिस्मिल्लाह रहमान गवाह का सहारा है, हम अल्लाह से मुलाकात कर सकते हैं, उसके रहमान रहमत के अलावा हमारा कोई चारा नहीं कि हमारे गुनाहों का बोझ लेके हम अल्लाह के पास चले जाए। अल्लाह ताला इस वक्त हमारी बातें सुन रहा है, अल्लाह से गुजारिश है बेहक अहमद आल महमद हमारे गुनाह बख्शते हैं, क्योंकि हम बड़े गुनाहगार हैं और उसकी रहमानियत रहीमियत का वास्ता कि हमको बख्श दें। अल्लाह ताला बतूनी मुस्लिमी, तो क्या लिखा उन्होंने सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कि अल्लाह ताला नहीं है, मतलब कि मेरे मुकाबले में सरकशी न करो, वो मुस्लिम होकर मेरे पास हाजिर हो जाओ, एक ही बात लिखी उन्होंने। कहा कि उनको मालूम था कि ये मुशरिक हैं और उनका हुक्म ये था कि तुम ये शिर्क करना छोड़ दो और मुसलमान होकर मेरे पास आ जाओ। अब सुलेमान अलैहिस्सलाम की अज़मत का इल्म था कि बड़े ज़बरदस्त बादशाह हैं वो, अल्लाह ने उनको कुव्वत दी है, तो उन्होंने भी चूंकि वो उनको पूरी हुकूमत अल्लाह की तरफ से मिली थी, तो उन्होंने अपनी जिम्मेदारी समझी थी कि पूरी दुनिया में से शिर्क को दूर करें, तो उन्होंने इसीलिए ये खत लिखा। तो जब ये खत पहुंचा तो उसने अपने सरदारों को बुला के क्या कहा, कालत या अय्युहल मलअ अफ्तूनी फी अमरी
मा कुंतु कादर अदन अमरन हद्दा तशहदून। मलिका ने कहा ए कौम के सरदारों मेरे मामले में मुझे मशवरा दो, तुम्हारे मशवरे के बगैर मैं कोई काम अंजाम नहीं देती हूँ। तो वो सबसे मशवरा लिया करती थी सरदारों से, कहा मुझे मशवरा चाहिए। कालू कालू नहनु उलू कुव्वतिम व उलू बसिन शदी तिम बल अमरु इले की फनजूरी माजा तमूरी। तो उन्होंने कई बार सरदारों को, सरदार बड़ी हुकूमत थी, सरदारों को बुला कर ये खत आया था कि मुसलमान बन जाओ और ये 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 बताओ हम क्या करें। तो इस तरीके से उन्होंने जवाब दिया, उन्होंने जवाब दिया हम ताकत और सख्त जंगजू हैं। दो बातें कही उन्होंने, क्या कहा उलू कुव्वत ही मतलब हमारे पास बड़ी फौजें हैं, और उलू बक्से बक्से मतलब के हम बड़े बहादुर जंगजू हैं। फैसला आपके इख्तियार में है, आप सोच समझ कर फरमा दीजिए आपका क्या हुक्म है। फैसला आपके हाथ में, आप सोच समझ कर फरमा दीजिए कि आपका क्या हुक्म है। काश ही उम्मत सरकार की बात, जब सरकार ने कहा था ईद उल खदीर को कि मेरे बाप मेरा जानशीन अली है और उसकी उसका हुक्म मानना, काश ही मुसलमान उस जब सरकार चले गए थे उसके बाद ऐसे ताबे हो जाते इमाम अली के कि आपका हुक्म है। लेकिन कहाँ मुसलमानों में तो इख्तलाफ हो गया, वरना आज ये कौम कहाँ की कहाँ चले जाती। अगर इन्होंने एलएलबी का हक नहीं मारा होता तो आज इस कौम की सूरत अलग होती। तो जब उन्होंने ये कहा तो उनकी बात से ऐसा लगा सरदारों की जंग को तैयार है। काल किन्नल उलू को इदा दखलू करियतन अफसदुहा व जालू अज़्ज़त अहलहा अदिल्ला व कज़ालिका यफ़अलून। तो मलका ने कहा कि बादशाह जब किसी मुल्क पर चढ़ाई करते हैं तो उसे तबाह कर देते हैं और उसके साहिब इज्जत लोगों को जलील बना देते हैं और वो ऐसा ही किया करते हैं। तो मलिका को ये खौफ आया कि अगर ये, और बताया उसने क्या ये जब बादशाह लोग चढ़ाई करते हैं तो क्या करते हैं मुल्कों में, जब घुसते हैं तो तबाह तराज कर देते हैं और जो उनके जो इज्जतदार सरदार होते हैं और जो भी बादशाह होते हैं उनको भी जलील कर देते हैं, और जब दूसरे से करते हैं तो ये भी इसी करने वाले। तो फिर उसने सोचा कि इस तरह से तो जंग नहीं करना मुझे, अभी और उनसे बातचीत जारी रखना है। तो उसने सोचा कि मैं बातचीत को जारी रखती हूँ। तो फिर उसने क्या कहा वो इन्नी मुर्सिलतुन इलैहिम बिहदियतिन व नाज़िरतुन बिमा यरजिउल मुर्सलून। मैं उनके पास एक हदिया भेजकर देखती हूँ कि मेरे हरकारे क्या जवाब लेकर लौटते हैं। तो वो कुछ उसने सामान तैयार करा, कुछ गिफ्ट दी मतलब, और कहा कि मैं इसको भेजती हूँ और फिर मैं देखती हूँ कि मेरे हरकारे वापस जवाब क्या लेके आते हैं, ताकि मैं देखूँ कि वो लोग इस मामले में कहाँ तक क्या करने वाले हैं। अच्छा, इसमें मीज़ा ने बड़ी खूबसूरत बात कही कि क्या इतनी मुर्सी तो इले हैं, मैं उनके पास एक हदिया भेजने वाली हूँ, मतलब उनके पास मैं हदिया भेजने वाली हूँ। सुलेमान अलैहि सलाम का नाम तक नहीं लिया उसने, कहा उनके पास, मतलब ये कि उसमें तकब्बुर था कि नाम तक नहीं करी थी सुलेमान अलैहि सलाम का, कि खुद अपना को खुद बड़ा समझ रही थी। एक तो खत का जवाब में मुसलमान नहीं उसने इकरार नहीं करा, दूसरा कहा कि मैं उनके पास हदिया वो भेजती हूँ, नाम तक नहीं लिया सुलेमान अलैहि सलाम का, ताकि उसको अपने ऊपर बड़ा फख्र था। तो इस तरीके से उसने जवाब दिया। तो जब ये हरकारे जब तोहफा ले गए सुलेमान अलैहि सलाम के पास आया तो क्या हुआ, फलम्मा जा सुलेमान काला अतु मित्तू ननी बिमान फमा आतीन अल्लाह खैरुन मिम्मा आताकुम बल अंतुम भी हदीयतिकुम तफरहून। जब वो सुलेमान के पास पहुंचे तो उन्होंने कहा क्या तुम लोग माल से मेरी मदद करना चाहते हो, अल्लाह ने तुम्हें जो कुछ दे रखा है उससे बेहतर मुझे अता किया है, तुम्हारा हदिया तुम्हें हुआ रखो। तो जब लेके आए हदिया तो सुलेमान अलैहिस्सलाम उससे मांगे, कहा कि तुम ये हदिया जो लेके आए हो
ये क्या तुम मेरी माँ से मदद करना चाह रहे हो? क्या मुझे जो अल्लाह ने दिया वो तुमसे बहुत ज्यादा दिया, मुझे तुम्हारा माल नहीं चाहिए। और कहा कि एक तो तुमने ये हरकत करी कि इस्लाम कबूल न करा, और दूसरा तुम ये हदिया लेके आए हो, और ये दूसरी जलील हरकत है कि तुम सोच रहे हो कि मैं तुम जो हदिया दिया इसे मैं खुश हो जाऊंगा। तुमने मुझे ऐसा समझ रखा? इस तरीके से उन्होंने कहा कि जो कुछ तुम दे रखा है उससे बेहतर मुझे अता किया है, और तुम्हारा हदिया तुम्हें मुबारक हो। फिर उसके बाद उन्होंने क्या कहा सुल्तान अलैहिस्सलाम ने, इर्जिया इलेहिम फलनत्तियन्नहुम बिजुनूदिन ला क़िबला लहुम बिहा लनुख्रिजन्नहुम मिन्हा अज़िल्लतन वहुम सागिरून। तुम वापस जाओ और हम उनकी तरफ ऐसा लश्कर लाएंगे जिनका वो मुकाबला न कर सकेंगे, और हम उन्हें जलील और ख्वार करके वहां से बाहर निकाल देंगे और वो रुस्वा होंगे। तुम जाओ उसे कहो कि अब हम आने वाले लश्कर लेके अब हम तुम्हारा इंतजार नहीं करेंगे, तुमने हमारी बात कबूल नहीं करी, और इस तरह से हदिया भेजा, हम लश्कर लेके आ रहे हैं और हम तुमको वहां से निकाल बाहर करेंगे। उन्होंने क्योंकि अल्लाह ने उनको ताकत दी थी। काला ये अय्युल मलऊ अय्युकुम यतियनी बि अर्शिहा कबला अय्यातुनी मुस्लिमीन। फिर उन्होंने अपने दरबारियों से कहा कि अहले दरबार, तुम में से कौन है, कौन उसका तख्त मेरे पास लाएगा कबल उसके के वो इताअत गुजार होकर मेरे पास हाजिर हो? क्योंकि उसको अपने तख्त पे बड़ा घमंड था, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम चाहते थे कि उसका घमंड तोड़ा जाए इससे पहले कि वो लोग मुती हो के आए, मैं यहाँ उसका तख्त देखना चाहता हूँ। तो कहा कि कौन लेके आएगा इससे पहले कि वो लोग आ जाए, हालांकि ये थे फिलिस्तीन और वो लोग थे यमन में, इतना बड़ा फासला तय करना था। काला उफरी तुम मिनल जिन्नी अना आती कभी कबल अन तकूम मिन मकामिक व इन्नी अलैही लकवी अमीन। जिन्हों में से एक कवि हेकल जिनने कहा कि मैं वो तख्त लाकर हाजिर करूंगा कबल उसके के आप अपनी जगह से मजलिस बर्खास्त करके उठ खड़े हों, और मैं उसकी ताकत रखने वाला और अमानतदार भी हूँ। तो ये जिन्नात में भी ताकत थी, कहा कि मैं उसमें ताकत भी इतनी कि मैं उस तख्त को उठा लूंगा और इतनी तेजी से लेके आऊंगा कि जब आपकी मजलिस बर्खास्त में उससे पहले मैं उसको ले आऊंगा। मतलब देव का देव जिन था, तो उसमें इतनी ताकत अल्लाह ने दी थी। तो जब उसने कहा तो आसिफ इतने बरकिया जो कि उनके नायक थे वो बाजू बैठे रहते, तो उन्होंने क्या कहा, तो क्या कहा, ये आयत इस तरीके है, काल अल्लदी इंदहु इल्मी मिनल किताबी अना आती कभी कबला अन यरतब इलैका तरफक फलम्मा रआहु मुस्तकर्रम इंदहु काला हादा मिन फज्ल रब्बी लियबलुवनी अशकुरु अम अकफुर ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم। तो जो आसिफ इतने बरखे बैठे थे, अब ये कहा उन्होंने, लेकिन मैं पहले तर्जुमा पढ़ के सुनाता हूँ आपको। उसने कहा जिसके पास किताब का थोड़ा सा इल्म था, मैं इस शख्स को आपकी की पलंग झपकने से पहले लाकर हाजिर कर दूंगा। जो ही सुलेमान ने उस तख्त को अपने पास रखा हुआ देखा तो कहा ये मेरे रब का फजल व करम है, ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्र करता हूँ या कुफरान नियामत करता हूँ, और जो कोई शुक्र करता है तो उसका शुक्र अदा करना खुद उसी के लिए सूदमंद होता है, और जो ना शुक्र करे तो बेशक मेरा रब बेपरवाह और करीम है। तो उस शख्स के पास जिसके पास किताब का थोड़ा सा इल्म था, मतलब अल्लाह ने आसिफ इब्न बरकिया के बारे में क्या कहा कि उनके पास किताब का थोड़ा सा इल्म था, कहा कि मैं उसको उससे पहले लेके आता हूँ जब तक कि आपकी पलक झपके। अभी जो तर्जुमा ये करा है पलक झपकने का, ये किया है
मौलाना तिलमीज़ साहब ने, लेकिन मीज़ान ने जो कहा है पलक झपकने का, वो मीज़ान ने इस तरीके से कहा है कि तफसीर में बयान करा मीज़ान ने कि जो जो कबल अन यरतद्दु इलैका तरफुक का क्या काम। मीज़ान ने कहा है कि जब हम किसी चीज़ को देखते हैं और जब उसको बावर अपने जहन में करते हैं, एक एक चंद लम्हा होता, आपने किसी चीज़ को देखा और उसको देखना अलग होता है, उसको बावर करना दिमाग में अलग होता है, थोड़ा टाइम लगता है ना, उसको कहते हैं। इस आयत का मतलब ये है कि मैंने उसको देखने से, जैसे देखने से बावर कर लिया, एक तो देखते फिर उसको बावर करते हैं, समझते हैं ये क्या, उतने टाइम से पहले मैं आपके पास वो उसका तख लिया हूँ, और जैसे हुआ वो सामने तख मौजूद था, जब तख मौजूद था तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये तो कहा कि ये मेरे साथ रब का फैसला है, अल्लाह की तारीफ करी नेमत देख के कि किस तरीके से अल्लाह ने हमको ताकत दी है, अल्लाह की का शुक्र अदा करा, हमको भी चाहिए हम बड़ी बड़ी शुक्र अदा करें, जो कहा कि जो शुक्र करता है तो उसका फायदा उसी को है, और अगर वो ना शुक्रा होता है तो खुदा भी गनी और करीम है। क्या लफ्ज कहें, गनी और करीम का है अल्लाह, क्या गनी और करीम है अल्लाह अल्लाह। तो इस तरीके से सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा। अब इसमें जैसे कि क्या सुलेमान अलैहिस्सलाम खुद लेके नहीं आ सकते थे, ये ताकत खुद नहीं दिखा सकते थे क्या? तो मासूम का कहना है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास ताकत, मतलब वो तो पैगंबर थे थी, लेकिन वो दिखाना है चाह रहे थे आस पास के अपने लोगों को कि मेरे बाप ये मेरा जानशीन है, मेरा वसी, उसका इल्म दिखाना चाह रहे थे। जिस तरह से मौला मुत्तकियान का दर्जा गदीर कौम में सरकार ने बताया था ताकि लोगों को शक न रहे, इसी तरीके से सुलेमान अलैहिस्सलाम दिखाना चाह रहे थे कि देखो ये जो इल्म अल्लाह ने दिया उसको, ये मेरा जानशीन, के उसके पास इल्म ताकत अल्लाह ने दिए, उसके पास किताब का इल्म है। तो उसके बारे में इमाम बाकर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह के 73 नाम हैं, जो के उन 73 नामों में से एक नाम सिर्फ आसिफ इब्न बरक के पास था, उसके वजह से उन्होंने ये ताकत दिखाई। और हमारे पास अल्लाह के 72 नाम हैं अलग व्यक्ति के पास, और एक नाम अल्लाह के पास है जो कि उसी के लिए है जो कि वो गैब की बात जानता है। तो इस बहस के अंदर कि किस तरीके से आसिफ इब्न बरकिया तख्त को लेके आए, मीज़ान ने बड़ी खूबसूरत बात करी है। मीज़ान ने कहा है अल्लामा मोहम्मद हुसैन तबतबाई फरमाते हैं कि नामों के किताब का इल्म क्या था जिसकी वजह से वो अर्श को लेके आए, क्या किताब का इल्म था, किस तरीके से उन्होंने किताब इल्म से अर्श को उसके तख्त को लेके आए। तो कहा मीज़ान ने दलील दी कि आसिफ इब्न बरकिया का अल्लाह से जो रब्ता था, जो ताल्लुक था, वो इतना अजीम था कि उन्होंने दुआ करी, उनकी दुआ कबूल हो गई, क्योंकि ये ताकत अल्लाह की ताकत है कि इस तरीके से फिलिस्तीन से यमन से तख्त फिलिस्तीन तक आ जाए, ये अल्लाह लेके आया, दुआ का असर था उनकी। और ये और उसके बारे में ख़ास तौर से इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो ज़मीन थी वो उसको अल्लाह ने लपेट दिया था, तैयतुल अर्ज, ज़मीन को लपेट दिया था और अर्श तख्त को उठा कर ले आए थे। तो मौला अली फरमाते हैं कि जितनी आप इसी बारे में मौला अली फरमाते हैं, इसी सिलसिले के अंदर एक हदीस नकल करी गई है मीज़ान के अंदर कि सरकार मौला फरमाते हैं कि ज़्यादा उम्मीदवार हो जो आप उम्मीद कर से उससे ज़्यादा उम्मीदवार रहो। फिर उन्होंने मिसाल दी कि बिल्कुल सिर्फ जो जो थी जो जो मलिका थी वो सिर्फ सुलेमान अलैहिस्सलाम से मिलने गई थी, लेकिन फिर वो मुसलमान होकर आई। तो हमेशा अल्लाह से ज़्यादा की उम्मीद रखना, क्योंकि हमेशा अच्छी बातों की अल्लाह से उम्मीद रखना और ज़्यादा उम्मीद रखना।
क्योंकि क्योंकि अल्लाह के खजाने बड़े वसी हैं, अल्लाह के खजाने बड़े वसी हैं। तो ये इस तरह से जो हुकूमत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिली थी वो अल्लाह की दी हुकूमत थी, और कि उन्होंने दुआ करी थी कि अल्लाह मुझे ऐसी हुकूमत देना जैसी बाद में किसी को न मिले। ये तो सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत थी, लेकिन हुसैन की हुकूमत आपने देखी है, देखें हेलन बैठ की शान है। इमाम हुसैन ने कोई इस तरह की हुकूमत नहीं मांगी थी, सिर्फ इमाम हुसैन ने शहादत मांगी थी। देखिए वो शहादत की क्या फ़लसफ़ा क्या था, वो शहादत का फलसफा ये था कि मैं शहीद होऊंगा, मेरी औलाद शहीद होगी, और एक ऐसा लश्कर तैयार होगा, उससे ऐसा दर्स दूंगा कि पूरी कौम जाग जाएगी, मुसलमान लोग जाग जाएंगे। आज जब मुहर्रम होते हैं तो गांव गांव में इमाम हुसैन का जिक्र होता, गांव गांव में ये हुकूमत है हुसैन की, सुलेमान की हुकूमत जो ख़त्म हो गई है, और ये हुसैन की हुकूमत है, गांव गांव में हुसैन का जिक्र होता, चैलों के अंदर करोड़ों लोग आते हैं, ये हुकूमत हुसैन है, और ये हुकूमत हुसैन, ये हुकूमत हुसैन, हुकूमत मेहदी में बदल जाएगी। मोमिनीन इंतज़ार कर रहे हैं मौला मेहदी का, कि इंशाल्लाह जल्द ज़हूर हो ताकि हम उनके नासरीन में से शुमार हो। अल्लाह रहमत अल्लाह कौम दारमीन, अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।